नमस्कार। आज हम जानेंगे बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6 के बारे में। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि कौन कौन सी कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हैं। सबसे मेनली तो दोस्तों जो यहाँ यूज़ होता है यहाँ होता है खांसी के लिए। अगर आपको एकदम से ज़ोरों से तेज़ खांसी चल रही है, ऐंठन वाली खांसी अगर हो रही है, आपको कफ़ हो रहा है और कफ़ ठीक नहीं हो पा रहा है, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। अगर कफ़ के साथ साथ जो समस्या होती है, जैसे आपको थोड़ा नाक भी बह रही है, येलो कलर का म्यूकस निकल रहा है, बलगम आ रहा है, तो भी आप यूज़ कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको थोड़ा हेडेक हो रहा है, सिर दर्द भी हो रहा है, अगर खांसी के साथ साथ ये भी सिम्टम्स आपको आते हैं, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी को दोस्तों टॉन्सिल्स इनलार्ज हो जाते हैं, तो टॉन्सिल्स में भी आप यह यूज़ कर सकते हैं। टॉन्सिलाइटिस में भी यह काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। साथ ही अगर आपको गले में दर्द रहता है, गले में जलन होती है, तो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और जिन्हें दोस्तों ज़्यादा लंबे समय से खांसी रहती है, उन्हें देखने को मिलता है कि उनको सांस लेने में भी दिक्कत होती है। तो अगर आपको सांस लेने में भी दिक्कत आ रही है, तो भी आप इस कॉम्बिनेशन को यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ओवरऑल खांसी के साथ साथ जो भी अदर समस्या होती है, उन सब में भी ये काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। अगर आपकी नाक बंद है या नाक ज़्यादा बह रही है, तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों बायो कॉम्बिनेशन 6 है। इसमें मैं आपको बता देता हूँ कि यह कौन कौन से बायो कॉम्बिनेशन सोर्ट्स, इसमें कौन कौन से सोर्ट्स मिले हुए हैं। दोस्तों इसमें मिला हुआ है काली म्यूरेटिकम मेडिसिन मिली हुई है, साथ ही इसमें नेट्रम्यूर और नेट्रम सल्फ मिली हुई है, और साथ ही दोस्तों इसमें मैकफोस और एक और मेडिसिन इसमें मिली हुई है फेरमफोस। ये कुछ बायोकॉमिक सेल्स मिले हुए हैं, इनसे यह बायो कॉम्बिनेशन बनाया गया है, जो काफ़ी इफेक्टिव है। अगर आपको खांसी हो रही है और खांसी के साथ अगर थोड़ा बहुत सर्दी वर्दी और हेडेक की भी समस्या है, और अगर थोड़ा बहुत फीवर भी आ रहा है, तो उसमें भी यह काफ़ी इफेक्टिव होता है। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि इसका डोसेज आपको क्या लेना चाहिए, क्या खुराक खानी चाहिए। दोस्तों इसकी 4 गोली आपको एक टाइम पर खाना चाहिए, और दिन में 3 से 4 बार आप इस तरह ले सकते हैं। काफ़ी इसके अच्छे रिजल्ट हैं। इसके साथ दोस्तों अगर आपको ज़्यादा खांसी नहीं हो रही है, सिर्फ आपको अगर सर्दी है, तो आप बायो कॉम्बिनेशन नंबर 5 ले सकते हैं। कोराइजा में वो काफ़ी इफेक्टिव है। अगर आपको सर्दी और जुकाम है, तो बायो कॉम्बिनेशन नंबर 5 ले। अगर आपको खांसी भी हो रही है और खांसी के साथ सर्दी जुकाम हो रहा है, तो आप बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6 ले। ओवरऑल दोस्तों कफ के साथ साथ जो भी समस्या होती है, उन सब में बायो कॉम्बिनेशन 6 काफ़ी इफेक्टिव होता है। तो ओवरऑल दोस्तों यही आज का वीडियो था। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं हम जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।